फाइनली गाइस देख सकते हैं अभी हम आ चुके हैं शॉप पे अपने बुलेट का साइलेंसर जो पटियाला साइलेंसर लगा हुआ है सी बैंड पाइप के साथ। तो हम अभी उसको रिमूव कराने वाले हैं और ये क्लासिक का मिनी पंजाब है, इसको हम इंस्टॉल कराने वाले हैं। तो लास्ट बार इसका आवाज़ आप चेक मार लो गाइस पटियाला साइलेंसर का, तो अभी आपको आवाज़ चेक कराता हूँ गाइस। आवाज़ चेक मारो गाइस।